औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात, नॉलेज फैक्ट्री में खुश आमदीद। नाज़रीन इकराम, हिचकी एक ऐसा अमल है जिसके मुतालिक मजहबी फ़िरकावारियत की तरह मुख्तलिफ राय पाई जाती हैं। मसलन कोई कहता है कि जिस्म में पानी की कमी की वजह से हिचकी आती है, तो कोई कहता है कि सांस की नाली में खाने का कोई ज़र्रा चला जाए तो हिचकी आती है। इसी तरह एक ग्रोह का तो ये भी कहना है कि हिचकी इस वक्त आती है जब कोई प्यारा आपको बहुत शिद्दत से याद कर रहा हो, यानी वो इंसान आपको याद करके हिचकियों की सूरत में मिस कॉल्स देता है। नाज़रीन इकराम, ये सब बेमतलब बातें हैं, इनका हकीकत के साथ कोई ताल्लुक नहीं। अब सवाल ये पैदा होता है कि हिचकियाँ क्यों आती हैं और इन्हें रोका कैसे जा सकता है। ख़वातीन हज़रात, सांस लेते वक्त अचानक हवा अंदर ले जाने से सांस की नाली के करीब एक गैर इरादी सुकड़ाव पैदा हो जाता है जिसे ग्लोटिस कहते हैं, और जब हम सांस लेते हैं तो हवा इस तंग ग्लोटिस से गुजरती है, जिससे एक खास किस्म की आवाज़ पैदा होती है जिसे हम हिचकी कहते हैं। नाज़रीन इकराम, माहिरीन तिब्बियात के मुताबिक सांस की नाली में ग्लोटिस पैदा होने की कई वजूहात हैं। इनका कहना है कि अगर हम बहुत तेज़ी के साथ खाना खाएं या खाना खाने के फौरन बाद पानी पी लें या खाने को सही तरह से ना चबाएं तो हिचकियाँ आना शुरू हो जाती हैं। और शायद इसीलिए हज़रत लुकमान हकीम ने कहा था कि खाने के बाद प्यास की सूरत में जहर तो पी लिया जाए लेकिन पानी का इस्तेमाल ना किया जाए, क्योंकि इससे बहुत सी खतरनाक बीमारियां जन्म लेती हैं। खैर नाजरीन, अब बात करते हैं इनकी तिब्बी इमदाद पर। माहिरीन के मुताबिक हिचकी रोकने का आसान तरीन हल ये है, इसमें सांस रोकने का या कोई और तरीका इस्तेमाल करने के बजाय सिर्फ अपने कान की लो यानी कान के नीचे का नरम हिस्सा मसलना शुरू कर दें। चंद मिनटों में आपकी हिचकी रुक जाएगी। डॉक्टरों का कहना है कि कान की लौ का मसलना किसी और तरीके की निस्बत ज्यादा कारगर साबित हुआ है और ये सबसे आसान तरीका भी है। नाज़रीन इकराम, इसी तरह कुछ और तरीके भी हैं जिनके जरिए आप हिचकी को मिनटों में रोक सकते हैं। मसलन जिस शख्स को हिचकी आ रही हो, इसे कोई ऐसी बात कह दी जाए जिससे इसे जहनी झटका लगे तो हिचकियां फौरन रुक जाती हैं। इसके अलावा शॉपिंग बैग में चंद सेकंड्स के लिए सांस रोकने से खून में कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार बढ़ जाती है, जिससे दीगर पट्टों समेत डायाफ्राम भी सुकून में आ जाता है और हिचकी रुक जाती है। माहिरीन तिब्बियात का कहना है कि जुबान के नीचे शहद रखने, लीमू चाटने और सुर्ख मिर्च की चटनी खाने से भी फर्क पड़ता है। और यही नहीं बल्कि हिचकियां दूर भगाने के लिए एक आसान वर्जिश भी है। अगर आप अपने घुटनों को खींचकर सीने तक ले जाएं और कुछ देर तक इसी हालत में रहें तो हिचकियां गायब हो जाती हैं। नाज़रीन इकराम, वैसे तो हिचकियां बेज़रर होती हैं और कुछ मिनट के अंदर ही ख़त्म हो जाती हैं, लेकिन अगर ये दुरानियां ज़्यादा हो या इसकी शिद्दत आम औकात से ज़्यादा हो तो ये संगीन तिब्बी मसाइल की जानिब इशारा कर रही होती हैं। एक तहकीक के मुताबिक बहुत देर तक हिचकियां आना नमूनिया की निशानी हो सकती है। अगर इसके साथ सीने में दर्द, ठंड महसूस होना, बुखार और सांस घटने जैसी तकालीफ भी हों तो ये नमूनिया है, क्योंकि फेफड़ों के इन्फेक्शन के बायस हिचकियां आम मामूल से ज्यादा देर तक आती रहती हैं। एक तहकीक के मुताबिक अक्सर ज़हनी तौर पर शदीद तनाव का शिकार होने पर हिचकियां लग जाती हैं, और ऐसा होने पर आपको वर्जिश या किसी से बातचीत करनी चाहिए। अगर आप गुर्दों के अमराज का शिकार हैं और आपको मालूम नहीं है और अक्सर हिचकियों का सामना होता है तो ये इस बात की अलामत हो सकती है कि आपके गुर्दे खराब हो रहे हैं। ये हिचकियां हड्डियों में दर्द, सांस में गैर मामूली बू और मसल खींचने के साथ हो तो फौरी तौर पर किसी डॉक्टर से रुजू करना चाहिए। इसके साथ ही आज की वीडियो का इख्तिताम होता है। कल मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अपना, दोस्तों, रिश्तेदारों और गिरदोनवा के तमाम लोगों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।